हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग सनोरिंग का मतलब क्या होता है जानेंगे। सनोरिंग का मतलब होता है खर्राटा, खर्राटे मारने वाला, खर्राटे ले रहा। अब चलिए इसके एग्जाम्पल से इसको और अच्छी तरह समझते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल है यू वेयर सनोरिंग, आप खर्राटे ले रहे थे। लास्ट नाइट, कल रात। तो पूरे सेंटेंस का मतलब हुआ आप कल रात खर्राटे ले रहे थे। नेक्स्ट एग्जाम्पल है आई डिड नॉट स्लीप, मुझे नींद नहीं आई। बिकॉज ऑफ हिज सनोरिंग, उसके खर्राटे की वजह से। तो पूरे सेंटेंस का मतलब हुआ उसके खर्राटों की वजह से मुझे नींद नहीं आई।